अस्सलाम वालेकुम। बीफ और मटन की बिरयानी तो बहुत से लोग बना लेते हैं, लेकिन चिकन बिरयानी बनाना एक आर्ट है। अक्सर चिकन बिरयानी अगर आप बनाते हैं तो आपके जो राइस हैं वो जूसी नहीं होते, फ्लेवरफुल नहीं होते, सूखे सूखे और रूखे रूखे रह जाते हैं। तो इस रेसिपी की मदद से आप चिकन बिरयानी बनाएंगे तो आपकी बिरयानी जो है वो बहुत ज़्यादा मज़ेदार, लजीज और आपके राइस जो हैं वो फुल फ्लेवर के साथ बनेंगे और जूसी बनेंगे। लेकिन आपने रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करना है। इस तरह से आप बिरयानी बनाएंगे तो आपकी बिरयानी सबको बहुत पसंद आएगी। एक कढ़ाई लेंगे, उसके अंदर आपने ऑयल डालना। ऑयल में खड़े मसाले, दालचीनी, 2 छोटी सब्ज़ इलायची, काली मिर्चें थोड़ी सी और थोड़े से 2 से 3 थोड़े से मतलब सौंफ के जो हैं वो आपने दाने डालने, बहुत ज़्यादा सौंफ नहीं डालनी, और एक तेज़ पत्ता डालेंगे। इन तमाम खड़े मसालों को आपने ऐड करना है और थोड़ी देर के लिए घी में फ्राई करना है। जब फ्राई हो जाएंगे 2 से 3 अदद बड़े चॉप किए हुए प्याज जो हैं वो इसी ऑयल के अंदर आपने डालने हैं, उनको फ्राई करना है। जब तक प्याज का कलर थोड़ा चेंज नहीं हो जाता, थोड़ा पिंकिश गुलाबी हो जाएगा, तो फिर आपने एक चिकन जो है इस पॉइंट पे इसमें ऐड कर देना है। चिकन को अच्छे से आपने धो लेना। जब आपका चिकन जो है वो धुला हुआ, इसके अंदर हम प्याज के साथ चिकन ऐड कर देंगे और उसको फ्राई करेंगे। प्याज के साथ आपने चिकन को तमाम मसालों, खड़े मसालों के साथ फ्राई करना है। तब तक आपने इसको फ्राई करना है जब तक इसका कलर चेंज नहीं हो जाता। जब आपके चिकन का कलर चेंज हो जाएगा तो इसमें इमली और साबुत हरी मिर्चें ऐड करनी है और आपने अगेन इसको फ्राई करते जाना है। फ्राई करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे बिरयानी मसाला। जब तमाम मसाले हमारे फ्राई हो जाएंगे तो आपने इसमें बिरयानी मसाले का एक पैकेट आपने ऐड करना है। 1 केजी मेरे पास राइस थे, उस हिसाब से मैंने एक पैकेट ऐड किया। अगर आपके पास राइस की तादाद ज़्यादा हो तो उस हिसाब से आप कम या ज़्यादा मसाला कर सकते हैं। उसको मिक्स करेंगे। उसके बाद दूसरे स्पाइसेस में नमक ऐड करेंगे हस्बे जायका, और साथ में 1 चम्मच जो है वो छोटा चाय का चम्मच जो होता है उसमें लाल मिर्च का पाउडर आपने ऐड करना है। इन तमाम मसालों को ऐड करने के बाद आपने इसको मिक्स करते जाना, फ्राई करते जाना। तब तक आपने फ्राई करना जब तक तमाम स्पाइसेस जो है अच्छे से फ्राई नहीं हो जाते, फ्राई वेल। तो जब आपके तमाम मसाले फ्राई हो जाएंगे तो उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे 2 से 3 अदद जो है वो बड़े साइज़ के जो टमाटर हैं, उनको आपने लेना और उसको किसी ब्लेंडर में डाल के आपने ब्लेंड करके उसका पेस्ट तैयार कर देना है। प्यूरी से आपने उसका पेस्ट बना लेना, और वो हम अभी इस पॉइंट पे ऐड नहीं करेंगे। इस पॉइंट पे अभी आपने 2 से 3 चम्मच दही के ऐड करने हैं। टमाटर का आपने पेस्ट बनाकर रख लेना, लेकिन अभी हम उसको ऐड नहीं करेंगे, उसको बाद में ऐड करेंगे। दही ऐड करने के बाद आपने इसको मिक्स करना है। जब आपका दही मिक्स हो जाएगा तो फिर इसके अंदर हम इस पॉइंट पे आके आपने टमाटर का पेस्ट ऐड करना है। 2 से 3 अदद जो है वो आपने टमाटर का पेस्ट बना लेना, उसको ऐड करना, और उसको ऐड करने के बाद आपने मिक्स कर लेना। जब अच्छे से मिक्स हो जाएगा आपका तमाम मसाला, तो उसके बाद हम इस पर थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे ताकि जो चिकन है वो कच्चा है अगर तो वो भी नरम हो जाए, और हमारा जो कौरमा है वो थोड़ा सा जूसी सा, उसकी जो ग्रेवी है वो थोड़ी पतली पतली हो। अगर आपकी कौरमा बहुत ज़्यादा थिक होगा तो आपके चावल जो है वो जूसी नहीं बनेंगे, उसकी लेयरिंग अच्छी नहीं होगी। तय वाली बिरयानी में लेयरिंग जो है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है। तो हमारा जो कौरमा है वो अच्छे से रेडी हो चुका है, उसमें चिकन भी नरम हो चुका है। इस पॉइंट पे आपने फ्लेम को ऑफ कर देना। ऑफ करने के बाद इसमें आपने क्रीम ऐड करनी है। 1 से 2 चम्मच आपने क्रीम ऐड करनी है। फ्रेश क्रीम हो तो आप वो भी ऐड कर सकते हैं, अगर नहीं है तो आप पैकेट में जो क्रीम मिलती है वो ऐड कर लें। इसको ऐड करने के बाद आपने मिक्स कर लेना। जब आपकी क्रीम मिक्स हो जाएगी तो हमारा कौरमा बिरयानी का जो है वो रेडी हो चुका है। तो इसको हम निकाल लेंगे किसी बाउल के अंदर, और थोड़ा सा कौरमा जो है वो पैंदे में आपने छोड़ देना है। उसके बाद हम इसकी लेयरिंग करेंगे। चावल जो है वो आपने 85% 80 टू 85% कुक कर लेना है, बहुत ज़्यादा आपने 100% कुक नहीं करने। उसके बाद इसको हम निचोड़ लेंगे अच्छे से, और उसके बाद हम इसकी लेयरिंग करेंगे। पैंदे में आपने कौरमा थोड़ा छोड़ देना, उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे चावल। चावलों के बाद अगेन आपने कौरमा ऐड करना। आप जब भी कौरमा बिरयानी का बनाएं तो आपका कौरमा कुछ इस तरह से दिखना चाहिए, उसमें थोड़ी ग्रेवी जो है वो ज़्यादा होनी चाहिए। उससे आपके जो बिरयानी के चावल हैं वो बहुत ज़्यादा जूसी बनेंगे, रूखे रूखे और नहीं होंगे, और फ्लेवर बहुत ही अच्छा आएगा। तो लेयर बाय लेयर इस तरह चावल राइस के बाद आपने डालना है कौरमा। इस तरह से आपने इसकी लेयरिंग कर देनी है। उसके बाद चॉप किया हुआ हरा धनिया और पुदीने के पत्ते आपने ज़रूर ऐड करने हैं। साबुत हरी मिर्चें ऐड करेंगे, और इसके साथ आपने चॉप किए हुए लेमन के स्लाइसेस ऐड करने हैं। लेमन स्लाइसेस ऐड करने के बाद इसमें हम जर्दा कलर, फूड कलर ऐड करेंगे। फूड कलर जो है वो आप पानी में मिक्स नहीं करना, आपने दूध के अंदर मिक्स करके इसको ऐड करना है। इससे जो है ना आपके बिरयानी का कलर जो है वो ज़्यादा अच्छा आता है। आपने इसको मिक्स कर देना। उसको मिक्स करने के बाद आपने चारों कोनों पे अच्छे से फैला देना है, डाल देना, और उसके बाद इसको कवर कर देना। 10 मिनट तक आपने 10 से 12 मिनट इसको हम दम देंगे, और दम उठाने के बाद खुशबू इतनी मज़ेदार और लजीज होगी कि आपको मज़ा आ जाएगा। इसको आपने दम उठाने के बाद इसको मिक्स कर लेंगे तो हमारी तय वाली चिकन जूसी फ्लेवरफुल बिरयानी रेडी है। इस रेसिपी से आपने बिरयानी ट्राई की ना तो आप इस चिकन बिरयानी के ज़रूर दीवाने हो जाएंगे। इसको बार बार
बनाएंगे। तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इस रमज़ान तो गुजर चुका है, इस ईद पे आप इस बिरयानी को अपने दावतों में बनाएं और पेश करें तो सब आपसे ज़रूर रेसिपी पूछेंगे। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माई चैनल। एक कमेंट करके ज़रूर बताया करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। तो अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, दुआओं में याद रखें, अपनी ईद को एंजॉय करें।